हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। जैसे आप सभी ने थंबनेल और टाइटल देखकर या तो समझ लिया होगा कि आज के इस वीडियो में बेसिकली हम आप सभी को बताने वाले हैं नॉर्ड के स्मार्टफोन, जी हाँ दोस्तों, OnePlus के बारे में। आज के इस वीडियो में हम इसका फुल रिव्यू करने वाले हैं एंड साथ में इसका अनबॉक्सिंग में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि इसके कैमरे के बारे में, जी हाँ दोस्तों, कि इसका रियर कैमरा कैसा है, फ्रंट कैमरा कैसा है, इसका डिस्प्ले कैसा है, जी हाँ दोस्तों, इसका बिल्ड सिस्टम वह कैसा है, साथ में इसका प्रोसेसर जो है वह कैसे काम करता है, जी हाँ दोस्तों, और ये आप सभी को लेना चाहिए या नहीं, वो सारा कुछ इस वीडियो में हम आप सभी को अनबॉक्सिंग सहित बताने वाले हैं। एंड मैं आपको बता दूं, यह फोन सबसे ज्यादा पॉपुलर इसीलिए है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन OS 10.5 दिया गया है। तो चलिए हम इसका करते हैं अनबॉक्सिंग, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं ऐसे ही रिलेटेड आप सभी के लिए वीडियोस लाता रहूं और आप वो वीडियो सबसे पहले देख पाए। चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सोबिल गाइस, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का अमेज़न का जो है यह प्रोडक्ट आपके सामने यहाँ पर कुछ ऐसा पैकिंग होता है। तो यहाँ पर मैंने इसे ऑलरेडी वहाँ पर खोलकर एक बार चेकआउट कर लिया था कि हाँ इसमें फ़ोन है या नहीं। जी दोस्तों, तो यहाँ पर से आपको क्या करना है, यहाँ पर से आपको मिल जाएगा और सिंपली आपको इसके अंदर एक मिल जाएगा बॉक्स, जी हाँ दोस्तों, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको नॉर्ड लिखा हुआ मिल रहा है। बहुत ही कमाल का ये बॉक्स है। जी हाँ दोस्तों, चलिए हम इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और आप सभी को इसके बारे में बताते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पर से आपको मिल जाएगा। इसके आने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसे यहाँ पर से ओपन करने का है। तो चलिए मैं आप सभी के सामने यहाँ पर से ओपन करता हूँ। यहाँ पर से इतना सारा कुछ आ चुका है। अब इसको साइड में रखते हैं और सारा कुछ अब आपको बताते हैं। यहाँ पर आपको टाइप सी का जो है इसका चार्जर मिल जाएगा जो कि बहुत ज़्यादा कमाल का, और एक रेड कलर आपको यहाँ पर से व्हाइट में मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, जो कि बहुत ही खूबसूरत लगता है और ये एक अलग ही लुक देता है। साथ में यहाँ पर से आपको ये मिल जाएगा जहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपको एक चार्जर का जो है यहाँ पर से मिल जाता है जिसमें जो है आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो इस सबको रखते हैं साइड में और आते हैं यहाँ पर सबसे पहले जो इसका आपको एक बैक कवर मिल जाएगा। यहाँ पर आते हैं तो गाइज आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का यहाँ पर से आपको यहाँ पर से जो है बैक कवर यहाँ पर से और साथ में यहाँ पर से एक स्टिकर जो है आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर से इस बैक कवर की बात कर ले तो ये बहुत ही कूल लग रहा है क्योंकि यहाँ पर से जो है एक डिज़ाइन यहाँ पर से दिया गया है। और यहाँ पर से आते हैं फ़ोन को, इसमें हम आपको सेट करके दिखाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, सो गाइस आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का यहाँ पर से आपके सामने यहाँ पर से जो है यह फ़ोन होने वाला है। तो चलिए मैं यहाँ इससे निकालता हूँ। निकालने के बाद सबसे पहले मैं इसमें आपको सेट करके दिखाता हूँ। जी हाँ दोस्तों, फिर हम देखते हैं इसका लुक आखिर कैसा लगता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही कमाल का ये जो है लुक लगता है, जहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे साइड जो है आपको ये डबल इफेक्ट जो नजर आ रहा है कुछ इस तरह का यहाँ पर से आपको नजर आ रहा होगा। तो इसको मैं यहाँ से साइड करता हूँ क्योंकि मैं जो है विदाउट कवर ही यहाँ पर से ज़्यादा यूज़ करता हूँ अपने फ़ोन को। तो यहाँ पर से निकालने के बाद सारा कुछ हम आपको यहाँ पर से बताते हैं। आप देख सकते हैं सबसे पहले जो है हम इसके यहाँ पर से डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। यहाँ पर से जो है आपको डिस्प्ले का साइज जो है, जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूँ 6.44 आपको मिल जाता है। टच स्क्रीन आपको यहाँ पर से मिल जाएगा और साथ में यहाँ पर से रेजोल्यूशन की बात कर ले तो 1080 पे से लेकर यहाँ पर से जो है आपको 2400 पिक्सल तक आपको मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, गोरिल्ला ग्लास मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी यहाँ पर से देख सकते हो। तो मैंने आप सभी को यहाँ पर से डिस्प्ले के बारे में बता दिया। जी हाँ दोस्तों, अब इसके कैमरे के बारे में हम आपको बताते हैं। साथ में जो है कुछ यहाँ पर से जो है पिक्स हम आपको लेकर दिखाएंगे कि क्या क्या इसमें है। तो इसके हम यहाँ पर से रियर कैमरा की बात कर ले तो यहाँ पर से आपको 48 मेगापिक्सल मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जिसमें जो आपको यहाँ पर से 1.75 एंड यहाँ पर से जो है 0.8 का माइक्रोन मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, और साथ में यहाँ पर से जो है एक 8 मेगापिक्सल का मिल जाएगा जिसमें आपको 2.25 प्लस यहाँ पर से 5 मेगापिक्सल मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, और सबसे नीचे आपको यहाँ पर जो है 2 मेगापिक्सल का मिल जाएगा जिसमें आपको 2.5 जो है यहाँ पर से मिल जाएगा। उसके बाद गाइज यहाँ पर से जो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर से जो फ्रंट कैमरा है यहाँ पर 32 मेगापिक्सल है जिसमें जो है 2.45 और यहाँ पर से 0.58 यहाँ पर से माइक्रोन और साथ में यहाँ पर से 8 मेगापिक्सल आपको मिल जाएगा जिसमें आपको 2.45 का यहाँ पर से जो है एफ मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह कमाल का है। तो सिंपली मैं यहाँ से इसे स्टार्ट करता हूँ और सारा कुछ हम आपको बताता हूँ। जी हाँ दोस्तों, साइड की बात करें तो यहाँ पर से आपको एक अलर्ट यहाँ पर से जो है सिस्टम दिया होता है जिससे जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर से आप सभी को यहाँ पर से दिया होगा जिससे जो है आप यहाँ पर से साइलेंट मोड कर सकते हो। साथ में यहाँ पर से जो है इसको वाइब्रेट में लगा सकते हो। ये बहुत ही कमाल का लगा क्योंकि बहुत बार मुझे यहाँ पर से सेटिंग में जाकर यहाँ पर से करना होता है। ये बहुत अच्छा यहाँ पर सिस्टम दिया है। आप जैसे यहाँ से करोगे ये वाइब्रेट हो जाएगा, साइलेंट हो जाएगा, ये सारा कुछ आपका यहाँ से हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर से आपको एक ऑफ ऑन का यहाँ पर से जो है यहाँ पर से बटन मिल जाएगा। नीचे साइड में आते हैं तो यहाँ पर से आपको देख सकते हैं यहाँ पर से सिंगल आपको यहाँ पर से जो है स्पीकर मिल जाएगा और यहाँ पर से चार्जर यहाँ पर सपोर्टेड मिल जाएगा। जी तो टाइप पर से आपको मिल जाएगा सिम लगाने वाला, ये भी आप यहाँ पर से देख सकते हो कि और फोन में यहाँ पर साइड में रहता है
और इसमें जो है यहाँ पर दिया गया नीचे के साइड में, यहाँ पर आते हैं तो आपको वॉल्यूम बटन मिल जाएगा जी हाँ दोस्तों, और ऊपर के साइड में आते हैं तो यहाँ पर से जो है आपको एक स्पीकर मिल जाएगा जी हाँ दोस्तों। सारा कुछ ये बहुत ही कमाल का है और सबसे अच्छी बात ये लगती है कि ये और फोन की तरह यहाँ पर से काफी बड़ा नहीं है जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही यहाँ पर से क्वालिटी फाई है यहाँ पर से, और ये हैंड में बहुत ही ज्यादा यहाँ पर स्लिम लगती है। और मैं आपको बता दूं यहाँ पर एक प्लास्टिक जो है प्लास्टिक दिया गया है, एक प्लास्टिक का ये बनाया गया है और ये बिल्कुल नहीं लगता, ऐसा लगता है कि ये ग्लास है जी हाँ दोस्तों। ये सारा कुछ मैंने आप सभी को यहाँ पर से बता दिया है, अब इसका हम यहाँ पर से टेस्ट करने वाले हैं जी हाँ दोस्तों। आप देख सकते हो बहुत ज्यादा फास्ट काम करता है जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा। एंड सबसे अच्छी चीज इसमें ये दिया गया है कि इसमें आपको कोई भी एक्स्ट्रा जो है वो एप्लीकेशन नहीं मिलेगा। बहुत सारे आपको जो फोन मिलते हैं उसमें बहुत सारे एक्स्ट्रा एप्लीकेशन मिलते हैं, जिसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं, इसमें बहुत ही कम एप्लीकेशन दिया गया है जो आप सभी के लिए यूजफुल के लिए हो जी हाँ दोस्तों। एंड यहाँ पर मैं आपको बता दूं कुछ यहाँ पर से गूगल के एप्लीकेशन दिए गए हैं, ऐसा नहीं कि आपको यहाँ पर से प्ले स्टोर पर जाकर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जो है वह डाउनलोड करना पड़े, ऐसा भी यहाँ पर नहीं दिया गया। बहुत यहाँ पर से कूल ये फोन लग रहा है जी हाँ दोस्तों, और जो भी आपके काम के यहाँ पर से एप्लीकेशन है वो सारा कुछ आपको यहाँ पर से दिया गया। प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर से 2.4 GHz का यहाँ पर से जो ऑक्टो कोर मिल जाएगा जी हाँ दोस्तों। रैम आपको यहाँ पर से 12 GB, और यहाँ पर से इंटरनल स्टोर की बात यहाँ पर से करें तो यहाँ पर से 256 GB आपको मिल जाएगा जी हाँ दोस्तों। तो आप चाहे तो इसका यूज कर सकते हैं। चलिए हम आपको यहाँ पर से इसके कैमरे का टेस्ट करते हैं और आपको बताते हैं इसका जो है कैमरा का क्वालिटी क्या है जी हाँ दोस्तों। उसके बाद हम आपको बताएंगे इसका प्राइस क्या होने वाला है और ये आप सभी के लिए लेना चाहिए नहीं। लेकिन उससे पहले गाइस मैं आपको बता दूं यहाँ पर जो एक यहाँ पर से मिस्टेक किया गया है वो मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर से आपको कोई भी हेडफोन का जैक नहीं मिलेगा जी हां दोस्तों। आप देख सकते हैं कहीं भी आपको हेडफोन का जैक नहीं मिलेगा। इसके लिए या तो आप ब्लूटूथ का स्पीकर यूज कर सकते हो, या गाइस आपको अलग से यहां पर से एक जो आता है इसका हेडफोन जैक वो आपको लेना पड़ेगा। तो इसमें ये मुझे थोड़ा सा मिस्टेक लगा, क्योंकि इसमें जो हेडफोन का जैक यहां पर से बिल्कुल भी कहीं पर भी दिया नहीं गया। लेकिन बहुत ही कमाल का ये फोन है, अगर आप एक यूट्यूबर हो, ब्लॉगर हो जी हाँ दोस्तों, कहीं पर आप वीडियो शूट करना चाहते हो वो आप कर सकते हो, क्योंकि इसका जो फ्रंट कैमरा है यहां से भी आप 4K तक का सपोर्ट कर सकते हो। ये बहुत ही शॉकिंग है, क्योंकि यहाँ पर इसका जो 4K है यहाँ पर से फ्रंट कैमरा भी आप यहाँ से कर सकते हो। अगर आप यहाँ पर शॉर्ट वीडियोस बनाना चाहते हो तो ये फोन आप सभी के लिए बहुत ज्यादा कमाल का होने वाला है। चलिए गाइस करते हैं इसका कैमरा का टेस्ट। गाइस कैसा लगा वीडियो? आई होप गाइस ये वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आया होगा, और जितना भी मेरे से हो पाया मैंने सारा कुछ आप सभी को इसके बारे में बताया है। जी हाँ दोस्तों, क्या सोचते हैं आप इस वीडियो के बारे में? आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइए। एनी डाउट्स एनी क्वेश्चन हो आप सभी का तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे इंस्टाग्राम का मिल जाएगा, आप चाहे तो वहां पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर आपको यूजर नेम फ्लैश हो रहा है। तब तक के लिए गाइस अपना ख्याल रखिए, घर पे रहिए, सेफ रहिए। हैव अ नाइस डे, टेक केयर।